जिराफ पे मैं सोच रहा था, मत सोच, तू मत सोच। पर इस पर कुछ अजीब नहीं है। अजीब? डिंची, तूने सोच कैसे लिया कि तेरी बातें अजीब होती है? तू कल मुझे बोल रहा है कि इताची इतनी जोर से कर रहा है कि उसकी गर्लफ्रेंड मून करने लगी। उसके बाद तू बोल रहा है कि हंटर एक फंटर में सब पुफी को हंट करते हैं। तू सोच कहाँ से रहा है ये सब? मैं तो स्कूल के बाहर जाते हुए बच्चों को पकड़ता हूँ। पर मैं तो बस यही सोच रहा था कि अगर बिग मॉम के 85 बच्चे हैं तो इसका मतलब वो एक कम डंप है। मैं चला सुना देगी हिंडा देखना।